तो अभी मैं यहाँ मारुति सर्विस सेंटर में हूँ। गाड़ी को फिक्स करने के लिए आया हुआ था। आखिरी बिल्डिंग है, वही मेरा होटल है। काफ़ी थका हुआ लग रहा हूँ, होल नाइट का जर्नी था, फाइनली पहुँच गया। बुकिंग है। तो बुकिंग कंफर्म करवा लेते हैं, अंदर जाते हैं। ये मेरा रूम है जहाँ पे मैं रहने वाला हूँ। आज एक दिन का लिया हुआ है, ओयो से लिया हुआ है और काफ़ी सस्ते में मुझे रूम मिला है, अराउंड 1100 के आसपास। जनरली ये ऑफ सीज़न है तो मुझे इस रेट में मिल गया है। पीक सीज़न में जनरली आपको इतने सस्ते में रूम मिलता है नहीं यहाँ पे। हेलो दोस्तों, एक बड़ी अजीब सी दुविधा में फंस गया हूँ। मेरा कार शुरू नहीं हो रहा है। तो शायद कुछ प्रॉब्लम है। अभी मैं ये सोच रहा हूँ कि शायद इंजन ऑयल ज़ीरो हो गया है, तो उसकी वजह स्टार्ट नहीं हो रहा है। बैटरी चेक किया था मैंने, बैटरी तो फुल है और बैटरी मैंने बहुत रिसेंटली रिप्लेस किया था। तो वेट करना है, होटल वाले मैकेनिक को बुलाने के लिए गए हैं। जब तक मैकेनिक नहीं आ जाता है मैं कान में ही बैठा हूँ। मैकेनिक आके एक बार कार का प्रॉब्लम रिजॉल्व करता है, फिर कुछ बात बनेगी। मेरे पीछे की जो पहाड़ी है इसे लवडेल कहते हैं और मौसम यहाँ पर काफ़ी सुहावना है। बारिश हुई है शायद, तो अभी बाहर घूमने का चांसेस कम नज़र आ रहा है। बादल घने हैं, कहीं बाहर जा नहीं सकता हूँ मैं। तो देखते हैं, जब तक मेरा मैकेनिक नहीं आ जाता कुछ किया नहीं जा सकता। तो अपडेट ये है कि गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं थी, प्रॉब्लम की के साथ थी। दरअसल हुआ यूँ था कि मेरा चाबी नीचे गिर गया था, गाड़ी का चाबी नीचे गिर गया था। उसके बाद से उस की से गाड़ी शुरू नहीं हो रही है। लेकिन मेरे पास एक स्पेयर की थी गाड़ी की, वो जब मैंने यूज़ की तो मेरी गाड़ी स्टार्ट हो गई। तो अब प्रॉब्लम, मेरी गाड़ी तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन अब मेरी दिक्कत ये है कि मेरा जो दूसरा की है वो काम नहीं कर रहा है। तो मुझे मारुति सर्विस सेंटर में जाके दिखाना पड़ेगा ये कि ऐसा क्या प्रॉब्लम हुआ उस की को नीचे गिराने से कि ये अब काम नहीं कर रहा है। तो मैं देखता हूँ सर्विस सेंटर कहाँ पर है। वैसे मेरा टाइम काफ़ी वेस्ट हो रहा है। मैं यहाँ मारुति सर्विस सेंटर में हूँ, गाड़ी को फिक्स करने के लिए आया हुआ था। कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन का पता चला है मुझे। दरअसल मेरी गाड़ी में हुआ यूँ है कि मेरी चाबी जो है वो गिर गई थी और उसका एक माइक्रोचिप कुछ गायब है। तो मैं अभी दूसरे स्पेयर की से गाड़ी चला रहा हूँ, तो मैनेज हो रहा है। इस की में बैटरी नहीं है, दूसरे की में माइक्रोचिप नहीं है। तो इन्होंने ये कहा कि अगर माइक्रोचिप गुम हो जाती है तो 15 दिन लगते हैं ऑर्डर करने के लिए। और अगर ये माइक्रोचिप कहीं होटल के किसी रूम में कहीं गिर गई है और सलामत है तो उसको फिक्स करके उस की को भी यूज़फुल बनाया जा सकता है। तो मैं अभी रूम जाने वाला हूँ, वहाँ पे की का ये जो माइक्रोचिप जो स्क्वायर पार्ट गिरा है वो चेक करूँगा कि कहाँ गिरा है, फिर लेके आने की कोशिश करूँगा इनके पास। बट फिलहाल देखते हैं क्या करना चाहिए ऐसे सिचुएशन में। बट फिलहाल मेरे पास एक स्पेयर की है जिससे मेरा काम बन रहा है।